So yes, welcome to the session. My name is Nikhil and welcome to the session on data interpretation set 2. Jo humne last time discuss kiya tha wo set 1 tha. If anyone has missed that video, please go and watch in the video section of YouTube, right? Last time jisne bhi students ne attempt kari thi unhone dekha hoga ki humne DA ka set us din 1 discuss kiya tha. And today we will discuss the set number 2. And it is also an previous year paper ka jo DI ka set hai wahi hai ye bhi. And I hope aapne practice ki hogi. Last time aapko kuch cheeze batai gayi thi that you have to practice 10%, 1%, 0.1%, 20%, 18%. So those who have missed it, please go and watch the video again. And today we are with one more set to practice, right? Okay. तो सब रेडी हैं बिल्कुल ऐप पे मैं देख सकता हूँ यूट्यूब पे काफ़ी स्टूडेंट्स ज्वाइन कर चुके हैं वी विल वेट फॉर अनदर मिनट एंड देन वी विल स्टार्ट विद दिस सेट सो आई होप स्टूडेंट्स ने प्रैक्टिस यहाँ पे की होगी तो छोटा सा एक टेस्ट लेंगे 5 मिनट्स में हम डिस्कस करेंगे राइट तो जल्दी से मेरे को बताएंगे What is 10% of 2872, right? Before starting the DI question, Vandana, it depends on your subject, right? Subject पे depend करता है, cutoff उससे बनती है. So, वो subject-wise cutoff निकलती है. इसके specific कहना मुश्किल है उसके लिए. Right? तो आई होप लास्ट टाइम स्टूडेंट्स ने इसे प्रैक्टिस किया होगा और आज का जो हम सेट लेने जा रहे हैं दैट इज वन मोर सेट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेट टू यू तो जल्दी से इसका आंसर बताएंगे कि 10% ऑफ 2872 क्या होता है किसी का भी यहां गलत नहीं होना चाहिए ये और आपको अप्रोक्सीमेट रख सकते हैं 287 वेरी वेल डन राइट एंड इफ आई टोल्ड यू What is 1% of 2872? Good, very good. So 10% अब सबको क्लियर है 10% से कुछ भी आता है राइट तो आपका सही होना चाहिए ओके शेख योर फर्स्ट क्लास जस्ट फोकस एंड लिसन टू द क्लास आप जो वीडियो है उसको एक बार फिर से देखिएगा जो प्रीवियस है उससे काफी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी 28.72 वेरी वेरी गुड वेरी गुड एंड ऑन द यूट्यूब एंड ऐप बोथ अब देखिए इसका फायदा क्या है अगर आपसे कोई पूछता है व्हाट इज 1/10 इंटू 2872 तो यहां पे आपको कटिंग नहीं करनी है व्हाट दिस इज 0.1 राइट सो 1/10 ऑफ 2872 कोई कैलकुलेट करने को आपको कहता है राइट तो आप यहां पे परसेंटेज निकाल सकते हैं इसकी आपको सिर्फ यहां पे लगाना है दैट इज 287.2 दैट विल बी द आंसर राइट सॉरी इट विल बी द 10% राइट तो इसी तरह से आपको लॉजिक यहां चलाना है कि यहां पे 10% कितना होगा 1% कितना होगा एंड बिल्कुल 28.72 इज द राइट आंसर एंड 287.2 is also the right answer. Great. Right. So, ab 15% bata dijiye. 15. Of 2872. Bilkul Bobita. Absolutely right. Now, calculate the 15% of 2872. Give me the answer quickly. I think most of the students have practiced on this. कि किस तरह से उनको ये attempt करना है 15% calculate करना है 430.8 वैशाली सिंह ओके तो देखिए 287 आप निकाल चुके हैं जो कि 10% होता है 287 का अगर हम half करेंगे that will be 1, 4 and 3 add them 430 absolutely Vishali
I think Vishali have practiced this. Babita, Pranagya, they have also practiced this. So very, very good. So इस तरह से calculation, you have to make it faster. जितना तेज कर सके आप उसको practice करिए. That will be very, very beneficial for you. Those who are attending the session for the first time, I will suggest that please listen to the whole session. Then go to the previous session and just revise all the things which we have discussed in the last session. Very, very important, these things. Make your calculation faster, very, very faster, that to save time. Good, 430 is the right answer and I hope, yahan pe main dekh pa raha hu, all the students are giving me the right answer to this. And it's very, very, you know, good. HPV, no issue. Just we have discussed what we have discussed in the last class to make the calculations faster. So that's the trick. Right. So we have invested 5 minutes on this and we have calculated all the values. Just go in and try some more big values like 83% of 2872. Just try this thing. Isko ab aap try karenge. I think 10, 20, 30, ye sab clear hai. But if you have to go to 83%, so how to do it? 80% calculate kijiye, 3% calculate kijiye, isi tarah se, and get the answer. Vishali keh rahi hai, sab more. Okay, to 83% of 2872 bataiye fir. वेरी गुड. देखिए कभी कभार क्या है, सारे नाम मैं नहीं ले पाता हूं क्योंकि कमेंट्स बहुत तेजी से आगे ऊपर नीचे चले जाते हैं. सो कोई इशू नहीं है, अगर आप सही दे रहे हैं दैट्स वेरी वेरी गुड टू यू. ओके वैशाली, आई थिंक फास्टर है वैशाली. कैलकुलेटर से नहीं कर रहे आप, अगर आप खुद कर रही हैं तो वेरी वेरी गुड. प्लीज डोंट यूज द कैलकुलेटर. महेश, वी आर प्लानिंग ऑन द कॉमर्स थिंग, give us some time to plan on it. First, आप यहां पे DI का देखिए, DI में आपको 5 out of 5 लेने हैं. विशाली, that's good if you are doing on your own. तो बिल्कुल 80% निकाल लीजिए इसका, फिर इसका 3% निकाल लीजिए, add them 2383. How to calculate the 80%? 287 था, ये आपका कितना है 10%. सब एग्री करेंगे कि इसका 10% ये है, इसको 8 से मल्टीप्लाई कर दो, 5, 9, तो ये इसका 80% आ गया. राइट हम सब एग्री करेंगे दैट दिस इज 10% मल्टीप्लाई विद इट 8. वी हैव टू कैलकुलेट द 80%. सो आई जस्ट मल्टीप्लाइड, दिस इज 80%. Right, and the students have calculated 1% of this. What is 1%? That is 28. So 28 into 3, because hame 3% aur calculate karna hai, 84. Just add them and get the answer. Good. I think ab calculation aap sabki yahan pe tez honi chahiye. You should. अगर आपकी कैलकुलेशन तेज होगी आपका कहीं और टाइम बचेगा, आप कुछ और चीजें अटेम्प्ट कर पाएंगे. सबको क्लियर है? देन वी विल मूव ऑन टू द यू नो DI सेट क्विकली. यस सर लिखिए, देन वी विल मूव ऑन टू द सेट जो हमारा आज का DI है, और बहुत तेजी से करेंगे उसको. कुछ नहीं है उस सेट के अंदर, बहुत आसान है, यही अप्रोच लेके चलेंगे. देन यू विल सॉल्व ईच एंड एवरी क्वेश्चन. या 2380 मोर और लेस वही होगा, उसके आसपास ही होगा. एग्जैक्ट कहें 2383 है, ठीक है, इतना हम अप्रोक्सीमेशन ले सकते हैं. राइट गुड. सो अब हम सेट शुरू करते हैं. किसी का भी क्वेश्चन यहां गलत नहीं होना चाहिए. डू योर ओन कैलकुलेशन, डोंट रिलाय ऑन अदर कमेंट्स. सो फर्स्ट क्वेश्चन. राइट तो पहले ध्यान से पढ़ेंगे हर एक स्टेटमेंट को कि स्टेटमेंट क्या कह रही है. परसेंटेज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एसेसरीज सोल्ड बाय अमेज़न. प्रियंका आप सेशन अटेंड करती रहिए.
1% कैसे निकाला, डिवाइड बाय उसको आप अगर करेंगे, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था दिव्या, ये अगर 2872 है इसका 10% ये होगा, इसका 1% ये होगा, राइट तो देखते हैं. परसेंटेज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एसेसरीज सोल्ड बाय अमेजॉन, देयर इज अ टोटल ऑफ दिस मोबाइल एंड टैबलेट सोल्ड बाय अमेजॉन ड्यूरिंग नवरात्रा, राइट. और उसके बाद आपकी इलेक्ट्रॉनिक एसेसरीज आर गिवन, टेलीविजन, कैमरा, मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप, रिस्ट वॉचेस, प्ले स्टेशन, होम थिएटर, एंड उनकी परसेंटेज दी है, राइट. उसके बाद डिफरेंट ब्रांड ऑफ मोबाइल सोल्ड ड्यूरिंग नवरात्रा, राइट. तो यहां पे मोबाइल एंड टैबलेट गिवन था, उसमें से सिर्फ मोबाइल की परसेंटेज यहां दी है, सैमसंग, नोकिया, एमआई, माइक्रोमैक्स एंड मोटरोला, राइट. पहले इसको समझेंगे अच्छे से, ये डीआई थोड़ा सा ट्रिकी है, यहां पे एक गलती हो गई तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा. तो परसेंटेज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एसेसरीज गिवन है, देयर इज अ टोटल ऑफ दिस मोबाइल एंड टैबलेट सोल्ड बाय अमेजॉन ड्यूरिंग नवरात्रा, एंड उसके बाद टेलीविजन, कैमरा, मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप, रिस्ट वॉच, प्ले स्टेशन, ये सारी चीजें आपको गिवन है, ये परसेंटेज गिवन है 10%, 6%, 24%, 20%, 7%, 18% एंड 15%. उसके बाद डिफरेंट ब्रांड ऑफ मोबाइल, सिर्फ इसमें से मोबाइल्स की यहां पे दिया हुआ है, डिफरेंट मोबाइल्स ड्यूरिंग नवरात्रा, सैमसंग, नोकिया, एमआई, माइक्रोमैक्स एंड मोटरोला, राइट. तो पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, द नंबर ऑफ माइक्रोमैक्स मोबाइल सोल्ड इज अप्रॉक्सीमेटली व्हाट परसेंट ऑफ द टोटल नंबर ऑफ मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड इन नवरात्रा. बेचे गए माइक्रोमैक्स मोबाइल की संख्या नवरात्रा में बेचे गए मोबाइलों और टैबलेट की कुल संख्या का कितना प्रतिशत है, राइट. आई थिंक सबको ऑप्शन यहां दिख रहे हैं, राइट. तो अब आपको पता है कि माइक्रोमैक्स कितना है, माइक्रोमैक्स आपको गिवन है 750, राइट. क्या चीज क्लियर नहीं आ रही है, मैं आपको पढ़ के वो बता दूंगा. आई थिंक मेरी स्क्रीन पे मुझे सब दिख रहा है कि यहां पे क्लियर है, फिर भी आप चेक कीजिए एक बार. द नंबर ऑफ माइक्रोमैक्स मोबाइल सोल्ड इज अप्रॉक्सीमेटली व्हाट परसेंट ऑफ द टोटल नंबर ऑफ मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड इन नवरात्रा. तो टोटल इतना है 15690, और यहां पे किसकी बात कर रहा है, परसेंटेज की, इनटू 100%, राइट. बिल्कुल आप कीजिए कीर्ति, नो इशू. शेख यहां पे क्या क्लियर नहीं है मैं पढ़ के बता देता हूं. यहां पे लिखा है देयर इज अ टोटल ऑफ 15,690 मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड बाय अमेजॉन. उसके बाद नंबर, नेम ऑफ एसेसरीज दी है, सोल्ड परसेंटेज दी है, यहां 10 लिखा हुआ है, यहां 10 लिखा है, यहां 6, यहां 24, यहां 20, 7, 18 और 15, राइट. उसके बाद सैमसंग, नोकिया, एमआई, माइक्रोमैक्स और मोटरोला यहां पे गिवन है, यहां पे लिखा है 3840, 1220, 4350, 750, 2560. अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि माइक्रोमैक्स मोबाइल सेट इज अप्रॉक्सीमेटली व्हाट परसेंट ऑफ द टोटल नंबर ऑफ मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड. माइक्रोमैक्स 750 है, राइट. 750 है, टोटल मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड कितने हैं, 15,690 इनटू 100% करेंगे, क्योंकि परसेंटेज के बारे में पूछ रहा है, बस इसकी वैल्यू आप निकाल लीजिए. अब 750 अपॉन इनटू 10, यू हैव टू कैलकुलेट दिस. अब देखिए ऑप्शंस जो है बहुत पास पास हैं, तो आप उसको इसी तरह से सॉल्व करिए कि यहां पे आप 750 लिख लीजिए, यहां पे 1569 लिख लीजिए, यहां पे 10 और है, तो इसी तरह सॉल्व कीजिए, 4 आएगा. तो इसी तरह से आप सॉल्व करेंगे तो कैलकुलेट करके आपका आंसर आ जाएगा, दैट इज 4.78. ओके, 4.78. प्लीज कंफर्म ऑल द स्टूडेंट्स दैट यू आर गेटिंग बाय डिवीजन दिस 4.78% एग्जैक्टली, राइट. सबको क्लियर है, कुछ नहीं करना था, जस्ट यू हैव टू माइक्रोमैक्स मोबाइल लेने थे आपको, और टोटल नंबर ऑफ मोबाइल एंड टैबलेट का नंबर भी आपको गिवन है, यहां पे दोनों को डिवाइड किया, इनटू 100%,
You have calculated, answer is C. I think most of the students are giving the answer as C. I think इसमें कोई doubt होना नहीं चाहिए किसी को. 4.7, yeah. I think आपको पूरा कैलकुलेट करना पड़ेगा क्योंकि आप 4.7 की वजह से आप 4.68 को मार्क ना कर दीजिएगा, वो फिर गलत हो जाएगा. यहां पे आपको पूरा कैलकुलेट करना पड़ेगा क्योंकि ऑप्शंस बहुत पास पास हैं. गुड वैशाली, ओके कोई बात नहीं, आप सॉल्व कीजिए. देखिए अगर तो ऑप्शंस आपके दूर दूर होते तो हम क्विकली सॉल्व कर लेते रमेश, बट आपके ऑप्शंस जो हैं थोड़े पास पास हैं तो आपको इसी तरह से कैलकुलेट करना होगा. अगर ऑप्शंस होते यहां पे, सपोज यहां पे 4% होता, यहां पे 8 होता, फिर हम अप्रोक्सीमेट कर सकते थे. अप्रोक्सीमेट कैसे, 750 1569 है, इसको लिख लीजिए 750 अपॉन 1570, फिर इसका 0 0 कट जाएगा, ये बन जाएगा 75 अपॉन 157. तो ये कैलकुलेशन आसान रहेगी बजाय इसके. रमेश आई एम टेलिंग यू अप्रोक्सीमेशन आप मेथड यूज कर सकते हैं इफ द ऑप्शंस आर यू नो डिफरेंस इज लार्ज इनफ, बट यहां पे ऑप्शंस बहुत क्लोज थे, वी हैव टू कैलकुलेट इट लाइक दिस ओनली, राइट. सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन. Percentage of electronic accessories same, mobile and tablet sold by Amazon during Navratras. These are the percentages given. Kirti, देखिए पहला क्वेश्चन आसान था, यह क्वेश्चन आसान नहीं है, ट्राई कीजिए. Different brand of mobile, Divya, no issue, just focus on this. First question में कुछ ज्यादा था भी नहीं, आप simple कर सकते थे. I think ये December 18 का है. Different brand of mobiles sold. अब देखिए how many laptops were sold in Navratra. अब देखिए इसको आप attempt कीजिए, ये थोड़ा सा कैसे निकालेंगे आप सोच के देखिए किस तरह से आप निकालना है इसको. अब laptop की बात कर रहा है, laptop कितने sold हुए, laptop का इस वाले table से तो कोई link ही नहीं है, right? ये वाले table को देखते हैं, जल्दी try कीजिए क्या आंसर हो सकता है इसका, या अप्रोच बताइए कि किस तरह से इसको स्टार्ट करेंगे. हाउ मेनी लैपटॉप्स वर सोल्ड इन नवरात्रा. श्री श्री आई एम टेलिंग यू इन बोथ द लैंग्वेजेस, हाउ मेनी लैपटॉप्स वर सोल्ड इन नवरात्रा. वी नो दैट दिस इज द नंबर ऑफ मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड, एंड हेयर वी हैव 20% लैपटॉप सोल्ड. तो यहां से कोई भी डाटा नहीं मिलेगा. 3138. हाउ रमेश, एंड वी हैव नॉट एनी ऑप्शन एज 3138. बी, ओके देखते हैं, बी होगा, सी होगा, ए होगा. देखिए रुपेश और श्री, आपको ये बताने की जरूरत नहीं है, शायद हिंदी और इंग्लिश हम दोनों में कवर कर रहे हैं, कोई इशू नहीं है, दोनों लैंग्वेजेस में हम आपको बता रहे हैं. यू हैव व्हाट यू हैव टू डू. 3138 ऑप्शन में है ही नहीं, बिल्कुल 3138 ऑप्शन में है ही नहीं. देखिए फर्स्ट वी हैव टू टेक आउट मोबाइल एंड टैबलेट. एग्जैक्टली वैशाली, अब आपको कैसे करना है, ऐसे होगा ना 1560 अपॉन 24 इंटू 20. नो, आई डोंट नो आपका 3138 कैसे आ रहा है, आप देखते हैं कैसे करना है. अब आपको ये पता है कि 24% जो है टोटल, ये 100% बनेगा पूरा, इसमें से 24% जो है वो मोबाइल एंड टैबलेट सोल्ड हैं, राइट. तो मतलब है 24% ऑफ एक्स, ये एक्स क्या है, टोटल इलेक्ट्रॉनिक आइटम सोल्ड. 24/100 मतलब 24% इंटू एक्स, एक्स क्या है, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एसेसरीज, इज इक्वल टू 15690. बस आपको ये करना था. कैसे, ये क्या है, नंबर ऑफ मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड, ये है उसकी परसेंटेज,
100% था कुछ, उसमें से 24% जो है मोबाइल और टैबलेट बिका है, और उसका नंबर क्या है? ये उसका नंबर है। यहां से आपको पहले x की वैल्यू निकालनी है। यहां से x की वैल्यू कैसे कैलकुलेट होगी? 15690, फिर आप इस 100 को यहां ले जाइए, इंटू 100 डिवाइड बाय 24। तो इसका आंसर बताइए क्या होगा? ए आंसर होगा। देखते हैं, आंसर पे नहीं आते हैं, मेथड समझते हैं। जिनका मेथड गलत था वो इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। आई थिंक विशाली ने यहां सही पॉइंट आउट किया था कि किस तरह से उसको अटेम्प्ट करना था। ओके, विशाली सेइंग 653.75 इंटू 100 भी है ना, तो यहां पे आएगा 6 5 3 7 5। देखिए, कैलकुलेशन में आपको नहीं सिखाऊंगा, कैलकुलेशन आपको ही करनी है। मैं सिर्फ यहां कंफर्म करूंगा कि सब स्टूडेंट्स का जो एक्स की वैल्यू अभी आ रही है वो सेम होनी चाहिए। रिपीट, बिल्कुल रिपीट होगा। 24%, देखिए यहां 24% था, 100% में से 24% मोबाइल और टैबलेट बिके हैं, और मोबाइल और टैबलेट 24% है इस चीज का, क्योंकि यहां पे एक नंबर भी गिवन है। तो मतलब हो गया 24% ऑफ एक्स, 24% ऑफ एक्स इज इक्वल टू दिस वैल्यू। तो बस 24/100 इंटू एक्स, दिस 100 यहां चला गया, यहां से x की वैल्यू निकाल लीजिए, इट विल बी 6 5 3 7 5। रमेश, 4305 तो नहीं आएगा? नहीं। तो देखिए, यहां से अभी आपकी सिर्फ x की वैल्यू आई है। x क्या है? जितने आपके इलेक्ट्रॉनिक एक्सेसरीज बिकी हैं, उसमें से मोबाइल एंड टैबलेट बिका है इतना। हाँ बिल्कुल, लैपटॉप का निकालना है, वेरी गुड। तो यहां पे सिर्फ x आया हमारा, x मतलब टोटल जितनी बिक्री हुई है। अब इसका मोबाइल लैपटॉप का यहां दिखा है 20%, तो बस ये आपकी टोटल वैल्यू है, इसका 20% निकाल लीजिए। 10% आपको सिखाया मैंने, 20% कैसे कैलकुलेट होगा, आई होप सबने उसी तरीके से किया होगा 20% कैलकुलेट। आपको कुछ नहीं करना, बस यहां पर एक लाइन लगाइए और इसको 2 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, 4 7 0, या इट विल बी क्लोज टू दिस। सो इस तरह से टाइम बचेगा। अब आपको शायद आइडिया लग गया होगा, यू हैव गेट एन आइडिया हाउ 20% जरूरी था। अगर आपको प्रैक्टिस होगी तो आप जल्दी से इसको कैलकुलेट कर लेंगे, राइट? तो इसलिए हर स्टेटमेंट को पढ़ना बहुत जरूरी है, राइट? श्री श्री सिंह, ए इज द आंसर। यस, ए इज द एब्सोल्युटली राइट आंसर। आई हैव रिपीटेड हाउ टू डू इट अगेन। इफ यू गेट दिस कंसेप्ट देन इट्स वेरी वेरी गुड। विशाली सेइंग दैट शी हैज सीन वीडियो मेनी नंबर ऑफ टाइम्स, दैट्स व्हाई शी इज गोइंग गुड इन दिस, प्रैक्टिस कर रही हैं वो। और आप भी कोशिश कीजिए, यूट्यूब पे जो वीडियोस हैं, वीडियो सेक्शन में जाके जस्ट गो ऑन इट, क्लिक ऑन इट एंड चेक द वीडियोस अगेन अगेन अगेन, एंड देन यू विल कैलकुलेट हाउ टू डू इट, राइट? 1275 आ रहा है, आना नहीं चाहिए। कीर्ति, कैलकुलेशन तेज कीजिए, कैलकुलेशन थोड़ी सी ठीक ढंग से आप उसको प्रैक्टिस कीजिए, बहुत जरूरी है। Right? So we will move on to the next question. Quickly say yes, then we will move on to the next question. Right? बिल्कुल, देखिए टाइम लग रहा है, जस्ट प्रैक्टिस कीजिए, टाइम नहीं लगेगा। 20% की ट्रिक कैसे करनी है आपको मैं बता रहा हूं। देखिए यहां पे वैल्यू थी 6 5 3 7 5। आपने स्टार्टिंग में मेरे को 10% बताया, 10% मैंने यहां लगा दिया, तो ये हो गया 10% इंटू 2 कर दिया, तो वो आ गया 20%। दैट्स इट।
ओके तरन्नुम, नेक्स्ट. ओके आई थिंक यहां पे टेबल थोड़ा सा ये हो गया है. इफ 1644 रोलेक्स वॉच, यहां पे लिखा हुआ है रोलेक्स. इफ 1644 रोलेक्स वॉच वर सोल्ड इन नवरात्रा, देन व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ द टोटल नंबर ऑफ रोलेक्स सोल्ड आउट ऑफ द टोटल रिस्ट वॉचेस सोल्ड अप्रोक्सीमेटली. कीर्ति दैट्स गुड. इफ यू हैव आइडेंटिफाई योर मिस्टेक जस्ट वर्क ऑन इट एंड आपका जो आंसर होगा फिर सही आएगा. अब ये देखते हैं. अब वो कह रहे हैं 1644 रोलेक्स वॉचेस वर सोल्ड इन नवरात्रा, देन व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ टोटल नंबर ऑफ रोलेक्स सोल्ड आउट ऑफ टोटल रिस्ट वॉचेस सोल्ड. ओके अब आपको ये वैल्यू पता है कि लास्ट टाइम वैल्यू क्या थी. लास्ट टाइम आपकी वैल्यू थी 65375. ओके 65375 ये आपकी टोटल नंबर ऑफ एक्सेसरीज हैं जो बिकी हैं. अब यहां पे रिस्ट वॉच की बात कर रहा है. रिस्ट वॉच कितना है 7%. तो इसका 7% कैलकुलेट कीजिए. कैसे करेंगे बताइए. इसीलिए मैंने आपको लास्ट टाइम बहुत प्रैक्टिस कराई थी कैलकुलेशन की. हाउ टू डू इट राइट. तो 7% ऑफ दिस नंबर, क्योंकि रिस्ट वॉच 7% है और टोटल आपका ये आप निकाल चुके हो. लास्ट टाइम आपने निकाली है वैल्यूज कि कितनी एक्सेसरीज यहां पे बिकी हैं. सो 7% इसका कैलकुलेट कीजिए कितना होगा क्विक. कैसे करेंगे. सबसे पहले इसका 10% निकाल लीजिए और इसमें से इसका 3% माइनस कर दीजिए. राइट क्विकली बताइए कितना होगा. 457625. आई थिंक आप उज्जवल पॉइंट लगाना भूल गई हैं. एग्जैक्टली इट विल बी अराउंड 4571 समथिंग लाइक दैट. ऐसा कुछ विशाली सिंह 45.76. हाउ विशाली आप खुद सोच के देखिए. इसका 10% तो इतना है ही है, 6500 के अराउंड तो है ही है. माइनस 457. देखिए ऐसी गलतियां क्यों कर रहे हैं आप. इसका 10% कितना है 6537. अब इसमें से मैं 3% घटा भी दूंगा तो 45 और 457 तो आ ही नहीं सकता. बिल्कुल इट विल बी अराउंड 4576 समथिंग लाइक दैट. ऐसा कुछ होगा 4571 अप्रॉक्सीमेट चल सकता है इतना. बहुत अच्छे अगर आप इस मेथड से कर रहे हैं कि 10% निकाल लिया उसमें से 3% माइनस कर दिया तो ऑब्वियसली देखिए जो लोग 45 लिख रहे हैं या 457 लिख रहे हैं वो क्रैम कर रहे हैं चीजों को. क्रैम मत कीजिए चीजों को, अंडरस्टैंड कीजिए. 10% तो 6500 है ही है. मैं 3% घटा भी दूंगा तो 457 पे तो वैसे नहीं जा सकता. वो जाएगा तो 4571. बिल्कुल पीछे से दो पॉइंट लगाकर 7 से मल्टीप्लाई करके देख बिल्कुल वो भी कर सकते हैं. आपने 1% निकाल लिया, 1% को आपने 7 से मल्टीप्लाई कर दिया, वो भी सही है. बिल्कुल आपने अगर 1% निकाला उसको 7 से मल्टीप्लाई किया वो भी बिल्कुल सही है मेथड है. 10% से 3% माइनस करना थोड़ा सा आसान है क्योंकि किसी भी चीज को आप 3 से मल्टीप्लाई करोगे थोड़ा आसानी से हो जाएगा, 7 से करोगे थोड़ा दिक्कत हो सकती है इसलिए. बाकी अगर आप प्रैक्टिस करें नो इशू. 4576 वेरी गुड. अब वो कह रहा है देन टोटल नंबर ऑफ रोलेक्स सोल्ड आउट इज अप्रॉक्सीमेटली व्हाट परसेंट ऑफ द वॉचेस सोल्ड. रोलेक्स कितनी सोल्ड हुई है 1644. टोटल नंबर ऑफ रिस्ट वॉचेस कितनी बिकी हैं 4576 इंटू 100%. बस ये कैलकुलेट कर लीजिए. अब देखिए इसके ऑप्शंस जो है दूर दूर है थोड़ा सा तो अप्रॉक्सीमेट करते हैं. 3% कैसे निकालूं. 3% आप कैसे निकाल सकते हैं 653. ये क्या है, ये 1% है, ये 1% है. इसको 3 से मल्टीप्लाई कर लीजिए.
देखिए यहां पे ये 10% था, अगर मैं एक और यहां लगा दूंगा तो ये 1% बन जाएगा। 1% को 3 से मल्टीप्लाई कीजिए, 9519, तो इसमें से 1900 समथिंग माइनस कर दीजिए, वो आपका आंसर आ जाएगा। राइट बीएच, तो अब आपको क्या करना है, ये आपका रोलेक्स का नंबर है, ये आपका टोटल रिस्ट वॉचेस का नंबर है, इनटू 100% अप्रोक्सीमेट करके देखते हैं। मैं इसको हटा देता हूं और इसको भी हटा देता हूं, कोई इतना फर्क नहीं पड़ेगा उससे। 164/457, मैं इसको भी हटा देता हूं और इसको भी हटा देता हूं। 16/45, ये कैलकुलेट करना थोड़ा सा आसान हो जाएगा शायद, बस इसको कैलकुलेट कर लीजिए। 36% आ रहा है, 36% ओके। देखिए कैलकुलेशन पे मैं कभी फोकस नहीं करूंगा, कैलकुलेशन आपको करनी है, मैं सिर्फ मेथड्स पे फोकस करूंगा, मेथड किस तरह से आपको करना है, दैट्स इट। राइट इंग्लिश यूजर्स, हिंदी यूजर्स, बोथ द यूजर्स, आई एम रिपीटिंग इट अगेन दैट फर्स्ट यू हैव टू कैलकुलेट द 7% ऑफ द टोटल नंबर, आफ्टर दैट दीज आर द रोलेक्स नंबर्स, दिस इज द टोटल रिस्ट वॉचेस, इनटू 100% यू विल गेट, आई थिंक मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स आर गेटिंग 36%, एंड आई होप वो सही होगा यहां पे। यू कैन ऑल्सो ट्राई द अप्रोक्सीमेशन मेथड, आप इसको इग्नोर कर दीजिए, इसको इग्नोर कर दीजिए, 16/45 निकाल लीजिए, उतना ही आंसर आएगा, कोई इतना फर्क नहीं पड़ेगा उससे। प्रियंका ट्राई कीजिए, हो सकता है मैं गलत भी हूं, आप एक ट्राई कीजिए एक बार, खुद से जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक जो है आपको मालूम नहीं होगा कि वो सही आएगा कि नहीं, जस्ट ट्राई इट वंस, हो सकता है 36% एग्जैक्ट ना आए, बट इसके आसपास आने की पूरी उम्मीद है इसकी। राइट दिव्या ट्राई कीजिए, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता, ट्राई करना पड़ेगा ये, तो ये चीजें आप ट्राई करके खुद देखिए, आप खुद से कैलकुलेशन जितनी तेज कर सकते हैं, जस्ट ट्राई इट वंस। अली अहमद नो वरीज, जस्ट प्रैक्टिस कीजिए थोड़ा सा उन चीजों को, तो वो सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। राइट आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 है ये। राइट इफ आउट ऑफ द टोटल नंबर ऑफ मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड, दैट्स गुड अली अहमद, इफ द टोटल आउट ऑफ द टोटल नंबर ऑफ मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड 20% इज द ओनली टैबलेट सोल्ड, अच्छा, देन द रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ प्ले स्टेशन सोल्ड टू दैट ऑफ मोबाइल सोल्ड इज अप्रोक्सीमेटली हाउ मच, ओके ऑप्शंस विजिबल है ना, बिल्कुल ठीक है। यदि बचे गए कुल मोबाइल और टैबलेट में से 20% टैबलेट बेचे गए, तो प्ले स्टेशन से बचे और फोन की संख्या का अनुपात करें। राइट नो प्रॉब्लम, आप कैलकुलेशन पे फोकस करिए अली अहमद, हम देखेंगे भाई, ओके वैशाली नो इशू। नीलोफर मैं बाद में बताता हूं, पहले आप ये क्वेश्चन देख लीजिए, मेरे पास थोड़ा टाइम आज कम है तो जल्दी से देखेंगे। ओके इफ आउट ऑफ द टोटल नंबर ऑफ मोबाइल एंड सोल्ड 20% जो है टैबलेट सोल्ड हुआ है, तो हमने यहां निकाला है 15,690 जो है आपके मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड हुए हैं, यस फरात डिफिकल्ट नहीं है, समझेंगे बस थोड़ा सा करना कैसे। ओके तो ये वैल्यू है। राइट इसमें से ये कह रहा है 20% इज द ओनली टैबलेट सोल्ड, इसमें से इसका 20% निकालिए। अब आई थिंक सबका 20% आना चाहिए कि 20% कितना होगा, इस वैल्यू का 20% कितना होगा, एक तो हमने यहां लगा दिया तो ये बन गया 10%, इसको 2 से मल्टीप्लाई कर लीजिए। राइट बताइए जल्दी से क्या आंसर होगा। वो कह रहा है कि मोबाइल्स एंड टैबलेट सोल्ड में 20% जो है टैबलेट बिके हैं, मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, प्रैक्टिस कीजिए समझेंगे इसको। 3138 कैलकुलेशन ठीक कीजिए, 3138 होगा, 5138 तो नहीं हो सकता, 2% है सीधा, तो ऑब्वियसली कैलकुलेट करेंगे तो 3138 3140 भी चल जाएगा,
तो इसका क्या मतलब है, 15,690 में से 3140 अप्रॉक्सीमेट ले लेता हूं, इतने जो हैं आपके टैबलेट सोल्ड हैं। इसमें से अगर मैं माइनस कर दूंगा ये, तो मेरे पास ये मेरे पास आ जाएंगे मोबाइल सोल्ड, राइट। तो वो कह रहा है 20% इज द टैबलेट सोल्ड, आउट ऑफ दिस 20% इज द टैबलेट सोल्ड। हमारे पास टोटल नंबर था यहां पे मोबाइल एंड टैबलेट का, उसमें से हमने 20% निकाल लिया। 20% आप बता रहे हैं 3138, मैंने 3140 ले लिया, इसको माइनस कर दिया इस नंबर में से, तो ये मेरे आ गए मोबाइल। अगर इसको चेक करना हो कैसे करेंगे, तो इसका 80% निकाल लीजिए। 80% क्या होगा, इसका आप 80% निकाल लीजिए वो आपके मोबाइल्स होंगे, इसका आपने 20% निकाल लिया वो टैबलेट हो गया, दैट्स इट। कुछ भी मुश्किल नहीं है इसमें, थोड़ा लेंथी है थोड़ा सा बस, और कुछ नहीं है इसमें। ओके, 12,550 या 12,550 तरन्नुम, 12,500 तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, राइट। इतना तो हम गैप नहीं ले पाएंगे, 12,550 इज द क्लोज है, 50 थोड़ा ज्यादा बड़ा हो जाता है, इतना बड़ा हम नहीं छोड़ सकते। 12,552 वर्क, ग्रेट। तो 3138 जो था आपका टैबलेट आ गया, उसमें से माइनस कर दिया तो ये मोबाइल आ गया, राइट। इतना सबका क्लियर है, अब देखते हैं। देन व्हाट इज द रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ प्ले स्टेशन सोल्ड टू दैट ऑफ मोबाइल फोन सोल्ड। तो बिल्कुल ठीक है, प्ले स्टेशन है 18%, 18% ऑफ, 18% ऑफ व्हाट, टोटल, टोटल हमने निकाल चुके हैं 65375, 18% ऑफ इसका निकालिए, 20% निकालिए, फिर 2% माइनस कर दीजिए, यहां से कुछ वैल्यू आ जाएगी, वो आएगी प्ले स्टेशन की, क्योंकि हमें रेशियो निकालना है प्ले स्टेशन का और मोबाइल फोन्स का। मोबाइल फोन्स तो हमने निकाल लिए, प्ले स्टेशन क्या है, 18% ऑफ द टोटल नंबर, टोटल नंबर हमारे ये थे सोल्ड, 4 की जगह मुझे 9 दिखा, ओके ओके ओके, इसका मतलब आप खुद से नहीं कर रही है तरन्नुम, आप यहां पे रिलाय मत कीजिए, आप खुद कैलकुलेट कीजिए। देखिए फरहाद, कोई बुक नहीं होती डीआई की, गूगल पे जाइए, लिखिए प्रैक्टिस डीआई क्वेश्चंस या 10 डीआई क्वेश्चन, 20 डीआई क्वेश्चन, बहुत सारे मिल जाएंगे आपको, राइट। तो 18% ऑफ 65 इतना निकाल लीजिए, आपको पता है कि ये इसका 10% होगा, ये वाली वैल्यू, इसे 2 से मल्टीप्लाई कीजिए तो वो 20% आ जाएगा, उसमें से वही वैल्यू माइनस कर दीजिए वो 18% आ जाएगा, राइट। तो ये आ गया 4, 7 एंड 0, ये हम वैसे पहले निकाल चुके हैं, इसमें से मैं 13,007 माइनस कर दूंगा। ये कैसे आया, क्योंकि मैंने इसका जो है परसेंट ले लिया और उसको माइनस कर दिया, वरना आप 2% निकाल के भी उसे माइनस करेंगे कोई इशू नहीं है, वो भी चल जाएगा। प्रियंका, रिमेंबर फर्स्ट सेकंड क्वेश्चन, उसमें हमने टोटल वैल्यू निकाली थी, आप वो वैल्यू को भूल गए। ये 15,690 तो मोबाइल एंड टैबलेट सोल्ड है, बट हमने इसकी पूरे की वैल्यू एक्स निकाला था सेकंड क्वेश्चन में, वो वहां से आया 65375। बस यही ध्यान रखनी छोटी छोटी चीजें, आपकी मेंटल अवेयरनेस वहां होनी चाहिए कि 18% ऑफ मुझे किसका निकालना है, टोटल नंबर का। टोटल नंबर हमारा 65375 था जो हम पहले निकाल चुके थे, और ये रफ शीट में जब आप करते हैं, रफ शीट आपके साथ ही रहती है, उसको प्रैक्टिस कीजिए। ओके, तो यहां पे आ रहा है 11768 11768 11767, चल जाएगा वो भी, तो बस उन दोनों को डिवाइड कर लीजिए। आई थिंक डायरेक्ट आंसर आपका ए ही आ रहा है इसमें, तो 11767, बिल्कुल, तो आंसर तो ए ही आ रहा है। देखिए योगिता, मैं रोज क्लास नहीं लेता, बट इन अ वीक आई टेक 2 क्लासेस, जस्ट गो थ्रू द प्रीवियस वीडियोस वंस एंड आपको पता चलेगा कि
कितना हम कवर कर चुके हैं। नो इश्यूज, आप रिकॉर्डेड क्लासेस देखिए, आप अंकित सर की क्लासेस देखिए, कोई इशू नहीं है। राइट, 2% विल बी 2614। ओके, या इट विल बी 2614 ओनली, इतना ही कुछ होगा, बस माइनस कर दीजिए और आपके पास 116 है। देखिए, मैं कभी कैलकुलेशन पे इतना फोकस नहीं करता क्योंकि वो आपके एंड पे है। अगर पेपर में कैलकुलेशन मिस्टेक होती है तो वो आपकी गलती है, बट अगर कंसेप्ट में गलती होती है तो वो एक इशू है। कीर्ति, ये क्लासेस यूट्यूब पे हैं, ऐप पे भी हैं, दोनों जगह हैं, आपको दोनों जगह पे मिल जाएंगी। राइट, इज द राइट आंसर, क्विकली से यस, देन वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट। गुड प्रियंका, आप बार बार देखिए, प्रैक्टिस इसीलिए कहते हैं, प्रैक्टिस कीजिए हर चीज को। बड़े आगे जल्दी। अब आपको समझ आया हमने लास्ट क्लास में कैलकुलेशन क्यों करी थी, 10%, 1%, 20%, 18%, 15%, राइट? एंड इसी तरह से प्रैक्टिस कीजिए, 30% कीजिए, 35 कीजिए, 33 कीजिए, 38 कीजिए, तो इस तरह से प्रैक्टिस कीजिए। एंड दिस इज द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे। Approximately how many home theaters and televisions sold on the occasion of Navratra? Navratra के अवसर पर लगभग कितने होम थिएटर और टेलीविजन जो है बेचे गए? ओके, कूल, राइट? तो होम थिएटर कितने हैं? होम थिएटर हैं हमारे पास 15%। टेलीविजन कितने हैं? टेलीविजन हमारे पास हैं 10%। तो सिंपल है, 25% आपके टोटल की बात कर रहा है। 25% ऑफ व्हाट, ये बताइए, 25% ऑफ व्हाट, क्या लूंगा मैं? श्री, ओके, आई थिंक आई एक्सप्लेन मोस्ट ऑफ द थिंग्स इन इंग्लिश टू, सो इट विल हेल्प यू ऑल्सो। होम थिएटर थे 15%, टेलीविजन थे 10%, तो मतलब 25% निकालने को कह रहा है। ऑफ हाउ मच, इसकी टोटल की वैल्यू हमने कितनी निकाली थी? 65375। सिंपल है, कैलकुलेशन बेस है, जस्ट यू हैव टू कैलकुलेट 25%। अब 25 को कैलकुलेट करने के बहुत सारे तरीके हैं। फर्स्ट वे इज टू डू 20% प्लस 5%, दिस इज वन ऑफ द वे, राइट? This is one of the way you can do 20% plus 5% and calculate its value. Secondly, you can do 30% minus 5%. This is also one of the way you can do like this also. One more method is there, and 25% is 1 by 4. 25% is 1 by 4. Into 65375, you can also do like this. Ramesh, टेक्निक सिंपल कभी नहीं होती, टेक्निक हमेशा मुश्किल होती है, प्रैक्टिस उसको सिंपल बनाती है, राइट? जस्ट डू प्रैक्टिस, डू एक्सपेरिमेंट्स विद योर कैलकुलेशन, देन ओनली यू कैन बी गुड इन DI एंड मैथ्स एंड रीजनिंग एंड ऑल, राइट? राइट, तो आई थिंक 25% निकालने के बहुत सारे वे थे। 20 प्लस 5 कर सकते थे, 30 माइनस 5 कर सकते थे, 1 बाय 4 ऑफ दिस कर सकते थे, उससे भी आपका आंसर आ जाता। 653 इंटू 25 भी कर सकते हैं, ये मैंने 1% निकाला, इंटू 25 किया, आई थिंक वो कैलकुलेशन की थी थोड़ी बड़ी हो जाएगी, बट बिल्कुल आप कर सकते हैं, हमें टाइम बचाना है। अगर आप 653 इंटू 25 करेंगे तो उससे बहुत लंबा कैलकुलेशन चली जाएगी, तो मेक इट सिंपलर। ओके, सी, देखिए सी आंसर है निलोफर, ये आप कंफर्म कीजिए मुझे। 16344, इज सी इज द राइट आंसर? कैलकुलेशन देखिए, कैलकुलेशन मैं नहीं करूंगा, कैलकुलेशन आपको करनी है। 50% हाफ ऑल्सो सर, एग्जैक्टली, ओके, तो आई थिंक मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स का यहां पर सी ही आंसर आ रहा है, सी होना चाहिए इसका।
कीर्ति, अगर आप मल्टीप्लिकेशन जल्दी कर सकती हैं तो दैट्स वेल एंड गुड, नो इश्यू, राइट? सो आई होप यहां पे सब क्लियर है. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. आज हमारा सेशन थोड़ा सा शॉर्ट था एंड आई होप आप प्रैक्टिस करेंगे आगे जाके. सो जस्ट गिव मी वन मोर लास्ट 57% ऑफ. रेडी? 57% ऑफ. 2, 3, 6, 9, 8. ओके. 25% इज 1/4. 50% इज 1/2. 75% इज 3/4. राइट? सो दिस इज द लास्ट थिंग एंड देन वी विल रैप अप द सेशन. प्लीज गो थ्रू द प्रीवियस वीडियोज वंस, यू विल अंडरस्टैंड मोस्ट ऑफ द थिंग्स. सो वी कैन डिवाइड बाय 4. एग्जैक्टली योग्यता. अर्चना, नेक्स्ट क्लास विल बी ऑन, डीआई क्लास विल बी ऑन वेडनेसडे. बट यस, मंडे क्लास होगी आपकी. गुलशन मैम विल टेक दैट क्लास. श्री, देखिए ट्रिक्स मैं आपको कभी नहीं बताऊंगा. ट्रिक्स पे कोई फायदा नहीं होता, सिर्फ वो पर्टिकुलर सेट पे वो ट्रिक्स लगती हैं. दैट इज अप्लाइड ऑन अ पर्टिकुलर क्वेश्चन, इट विल नेवर सॉल्व ऑल ऑफ द क्वेश्चंस, राइट? सो जस्ट प्रैक्टिस कीजिए. मैं आपको मेथड बता रहा हूँ, मेथड आप प्रैक्टिस कीजिए. आपको हमेशा कहा जाता है कि आपके जो कंसेप्ट्स हैं वो ठीक होने चाहिए. ट्रिक्स से आई थिंक ज़्यादा हेल्प नहीं हो पाती, राइट? तो जल्दी से पहले हम 50% निकाल लेते हैं या 60% निकाल लेते हैं, उसमें से -3% कर लेते हैं, वो मेथड है. 50% निकाल लीजिए, उसमें 7% ऐड कर दीजिए, वो मेथड है. देखिए अब सी रमेश आप लिख रहे हैं 135033. अब आप खुद सोच के देखिए, आपका ये नंबर है और आप मुझे नंबर जो लिख रहे हैं वो 135033 है. अब जब वैल्यू 23,000 है तो आंसर जो है आपका इतना बड़ा कैसे आ सकता है? ये मेंटल अवेयरनेस है बस. नेहा, प्रैक्टिस करेंगे तो ट्रिक्स की जरूरत नहीं पड़ती है. देखिए ट्रिक्स बताने को कोई इश्यू नहीं है, ट्रिक्स मैं बता दूंगा, बट वो स्पेसिफिक क्वेश्चन पे लगेगी. अगर वो किसी और क्वेश्चन में ना लगी, आप कहेंगे सर ये तो गलत हो गया, आपकी ट्रिक काम नहीं आई. तो ट्रिक से बजाय आप कैलकुलेशन प्रैक्टिस जाती कीजिए, फिर आपकी चीजें क्लियर हो जाएंगी. ओके उज्जवल, सो यहां पे मेरे को बहुत वैरायटी के आंसर मिल रहे हैं. 13,537, 13,199. तो ये तो बहुत बड़ा गैप हो गया. 13,500 के अक्रॉस आई थिंक सबका यहां पे आ रहा है. तो ठीक है, पहले हम क्या करते हैं, 60% निकाल लेते हैं. 60% इसका आप 60% निकाल लीजिए, या इसको डिवाइड बाय 2 करके हम 7% वो भी कर सकते हैं, राइट? तो इसको पहले हम डिवाइड कर लेते हैं. 1, 1, 8, 4 and 9. ये आ गया आपका 50%. और 236 था, 236 का मैंने 7 निकाल लिया. 2, 4 एंड दिस विल बी 5, दिस इज 2 एंड दिस इज 16. 16, 5, 20, 1, 0, 5 and this will be something 3, right? I'm getting 13501. Yeah, it's close to 13,500. Yeah. So I think most of the students are getting. अगर आपका answer 13,100 something आ रहा है तो वो तो गलत है बिल्कुल. 13,500 के close आ रहा है, then I think it's good. जल्दी में आप इस चीज को कर सकते हैं. 60% पे 13,500 है सर. ओके, उसमें से आप 3% माइनस कर लीजिए, यू विल गेट द आंसर. पुष्पिंदर, वी आर क्लोजिंग द सेशन नाउ, सो जस्ट गो एंड वॉच द रिकॉर्डेड वीडियो वंस वी आर डन विद द लाइव सेशन, राइट? सो दोज हु आर न्यू टू द सेशन, जो यूट्यूब पे नए हैं, दे कैन गो एंड डाउनलोड द ग्रेड अप ऐप फ्रॉम प्ले स्टोर
and subscribe NET category. So if you are preparing for that exam, right? So thank you everyone. I am closing this session now. I hope aap practice karenge zyada zyada. DI aapki 3-5 mein se 3 question to aise hi ho jayenge if you have practiced. Ramesh, I think now you are close enough. 236 into 7, absolutely Yogita. Right? So I hope aapko lecture yahan pe acha laga hoga. Just go and practice. Kirti, Saturday, is Saturday Sunday classes nahi hongi. Classes will be start from Monday now. Till then, just go and watch the previous videos and see you in the next class. Thank you. Bilkul Archana, wo bhi aap kar sakte hain. Right, I hope aap maine yahan pe sabke reply kar diye hain. Good Khushbu. So see you in the next class. Thank you.